बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं दीवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दीवान मेडिसन। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे पल्मोनल सिरप के बारे में। पल्मोनल सिरप कैसे इस्तेमाल होता है, पल्मोनल सिरप के डोज़ क्या है, पल्मोनल सिरप छोटों को और बड़ों को कैसे और किस लिए दिया जाता है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो शुरू करते हैं। पल्मोनल सिरप एक खांसी का सिरप है जो CCL कंपनी का एक मल्टीनेशनल कंपनी का सिरप है। पल्मोनल सिरप खांसी के लिए बेहतरीन सिरप है। ये पल्मोनल सिरप को ज़्यादातर लोग फेफड़ों वाला शरबत भी बोलते हैं। ये फेफड़ों में जाके जमी हुई बलगमी खांसी को निकालता है और खांसी में आराम देता है। ये खांसी के लिए बेहतरीन सिरप है। ये CCL एक मल्टीनेशनल कंपनी है जिसका ये सिरप है। और पल्मोनल सिरप खांसी के साथ गला ख़राब, नज़ला हो, छाती में दर्द वगैरह हो उसके लिए भी बेहतरीन है। सांस के साथ आती हो, अगर सांस के साथ खांसी आती है आपके, उसके लिए भी ये बेहतरीन सिरप है। पल्मोनल सिरप 120 ml में आता है। और पल्मोनल सिरप को इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिला लें। अब बात करते हैं इसके डोज़ की। इसका डोज़ छोटों के लिए कैसे दिया जाता है और बड़ों के लिए कैसा दिया जाता है। तो अगर आपकी उम्र, आपके बच्चे की उम्र या आपकी उम्र अगर है 2 साल से ऊपर है, 2 साल से लेकर 5 साल तक है, तो उसको 1 चाय का चम्मच सुबह, 1 चाय का चम्मच शाम दे सकते हैं। अगर 6-7 साल से ऊपर है, 15-20 साल तक, तो 1 चाय का चम्मच सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम को दे सकते हो, 3 टाइम। अगर 15 से 20 साल से ऊपर है तो 2 चाय के चम्मच सुबह, 2 शाम, 2 दोपहर दे सकते हैं आप। और अगर इसमें एक और ख़ास बात ये है कि अगर आपको खांसी ज़्यादा है, आपको वैसे फ़ायदा नहीं कर रहा है डायरेक्टली, तो आप नीम गर्म पानी लें। नीम गर्म होना चाहिए। नीम गर्म पानी लें, उसको उसके अंदर 2 चम्मच डाल के अच्छी तरह मिक्स करके, हिला के अच्छी तरह मिक्स करके उसको पी लें। 2 चम्मच सुबह, 2 शाम, 2 दोपहर को, 3 टाइम पी लें आप। इंशाल्लाह आपको फ़ायदा देगा। खांसी अगर आपको डायरेक्टली नहीं फ़ायदा कर रही है तो आप ऐसे ले सकते हैं। इससे आपको रिज़ल्ट नज़र आएगा। इंशाल्लाह आपको ये रिज़ल्ट देगा। नीम गर्म पानी होना चाहिए। अगर आप दोपहर को या सुबह को नहीं ले सकते तो शाम को, रात को सोते वक्त ले आप, इंशाल्लाह फ़र्क इसमें नज़र आएगा। इसकी ज़्यादा कीमत नहीं है। पल्मोनल सिरप सिर्फ 95 रुपये, इस वक्त 95 रुपये की प्राइस में आता है। और ज़्यादातर दवाइयाँ बच्चों की पहुंच से दूर रखें।